जबत थिला बेआईन कफ सिरफ 12 अभियुक्त हेले गिरफ। संबलपुर जिला पुलिस पक्षर जिले में संपूर्ण भाव में बेआईन कफ सिरफ कारबार को मूलपोछ जिले में निशा निवारण आज स्वतंत्र अभियान पुलिस पक्षर आरंभ कर परिप्रेक्षी में संबलपुर पुलिस पक्षर अभियान प्रथम दिन में प्राय 8 लाख टंकार बेआईन कफ सिरफ सह मोट 12 जन अभियुक्त को गिरफ्त कर डीजीपी डायरेक्शन ने आम ट्रक उपरे गोटे कंसल्टेड अभियान स्टार्ट है और ट्रक जो प्रॉब्लम अच्छी ड्रग और कोरेक्स बेसिकली कोरेक्स और ड्रग एरिया रे बहुत प्रॉब्लम रे और बहुत क्राइम रे ओरिजिन रे क्राइम रे प्रॉब्लम अच्छी तो आम संबलपुर एसपी विगत 2 दिन रे स्पेशल टीम लेके बहुत बेसी ड्रग सीजर और कोरेक्स सीजर कर तेबे कफ सिरप टी कोलकाता रो बरगढ़ जिला को चोरा चालान हेउथुवा बेले हीराकुद पुलिस रो स्वतंत्र टीम 2400 बोतल कफ सिरप 2टी बोलेरो गाड़ी एक स्कूटी नगद 3000 टंका को जब्त करबा सहित अभियुक्त मानक गिरफ्त करछंती। तेबे गिरफ अभियुक्त मानक मध्यरु 5 जन अभियुक्तक नारे जिलार विभिन्न थाना रे पूर्वरु अपराधिक मामला रहितिया बेले पुलिस पक्षरु एनी सूचना दिया जायछि। ए जिस कलकत्ता आसला भुवनेश्वर जो कि चीज पॉइंट को से माने होल्ड करके सेटारो से लोकल डिस्ट्रीब्यूट ला छोटा गाड़ी से कूटी बरगढ़ जाउतला हम पाखरे इनफॉरमेशन थिला सेठी हिसाब रे हम इंटरसेप्शन करके ताको धरिछु। तबे एने जिला पुलिस मुख्यालय ठारे पुलिस आईजी हिमांशु लाल और एसपी मुकेश कुमार भामु गणमाध्यम को अधिक सूचना दैछन्ते। एहा सहित जिल्ला रे आजिठारु आरंभ होइतिबा ड्रग्स निवारण पाई स्वतंत्र अभियान परिप्रेक्षी में जिला पुलिस पक्षर स्वतंत्र व्हाट्सएप नंबर को मध्य जारी कर संबलपुर मानस साहू रिपोर्ट प्रतिदिन टीवी।